The main thing everybody actually focuses on the language, that oh my God, we have to speak this and that. But let me tell you, ladies and gentlemen, more than speaking, your body language also matters a lot. That how are you going to react and act at the time of interview? Doing or telling anything about interview. If I ask you, why interview? Is there anybody who can exactly define about or opine about interview? Yes, any intelligent person here? Why interview? Means, why is it conducted exactly? Because he wants to know about himself and has communication skill, have thoughts and personality, its positivity. Okay. And her sense of humor and her patience level. Great. And if you have, Arpita, if you have to define in one word, what will you say? Quality. Eligibility. Personality. True self. Capacity and ability. Capacity and ability. Komal? Confidence. Khushbu? Anjali? Sir, okay. Ranu? Son, hello, Dhanraj, Samraj, Sanaya, personality, Salini, Susma, Susma, come on, huh? Gesture and posture, Ruman, Umair, Ankit, Satyajit, Aditya. Means most of the people are saying personality, confidence and gesture. Not at all. Still, do you have any other option to tell? I'm giving you one more chance to tell. Whatever you're telling, this is only, you know, 20%. That is just 20%. And only because of this one, you make a lot of mistakes at the time of interview, and that's why you're not selected. It is. It's a kind of, no, see, whether the job is for 2,000 or 2 lakh or crore rupees, there may be an interview. Sometimes the people become businessmen, they say, oh, excuse me, I'm not going to face a kind of interview. He has to face interview daily. You must be thinking, excuse me, how? Situation handling. If I say that a person who has become a businessman, he does not have to face any kind of interview. Like, I have become a teacher. The director of Will Talk Institute. Do I not have to face interview? Like what? Like we are student and anytime we can ask you anything about anything. Daily prove yourself. Daily I have to prove myself, giving my best. So that people can get satisfied, right? This is also kind of interview, but every day, after teaching, I go at my home. Oh, I'm sorry. I'm really sorry. It just went there. Come on. Thank you so much. Daily, I just go from here. I sit in my room, sometime taking a cup of tea. I really ask with myself a lot of questions. Excuse me, in that batch, what did you do? In this batch, what did I do? These all the things. I ask a lot of questions to myself. And there is a person in me, his name is Kaf, and Kaf replies everything quite well. And when Kaf does not reply anything well, then there is a person, his name is Kaf, and he is called Si Kaf. Matlab khud ko, hota na ki, hai na, ab dekho, apna khud ki ek dosti hoti hai na. Aray yaar, us batch mein ye karna tha, galti kar diya tumne, ye karna chahiye tha. So it's a kind of interview. जो कि हम लोग को खुद ही अपने लिए कंडक्ट करने, इसको एक वर्ड में कहते हैं इवैल्यूएशन, है कि नहीं? इवैल्यूएट आप लोगों को भी करना चाहिए. दिन भर में आपने क्या किया, फिर आपने आपसे बात करके अगर अच्छा किया तो आने वाले अगले दिन में इससे और अच्छा करें. कुछ बुरा किया, हे भगवान मुझे माफ करना है, मैंने गलत किया है, अगले बार ऐसा नहीं होगा. लेकिन हम लोग इवैल्यूएट नहीं, इवैल्यूएट कहाँ चाउमीन आज खाया, कहाँ चाय पिया, यही तो हम इवैल्यूएशन करते हैं. बाय दिस पार्ट ऑफ जोक, इंटरव्यू इज the thing you have to, this kind of 20%. But interviewer does not judge only that, he checks your aptitude.
Excuse me, what is that? Not attitude. Everybody has their own attitude. But they check exactly your aptitude. What is aptitude exactly? Aptitude is all about your natural ability. What do you mean by, like, for example, if I take your interview, if I ask a lot of questions, and you think that, excuse me, interviewer is going to ask me my introduction, वो तो रट के भी लोग बोल देते हैं. वो नेचुरल एबिलिटी नहीं होती, तो इसका मतलब वो नहीं होता. हम सोचते भी पर्सनालिटी, जबरदस्त कपड़ा पहन के चले जाएं, वो तो है जरूरी, बट उससे ज्यादा जरूरी क्या है? मैंने कितने लोगों को देखा इंटरव्यूज, उसका बेचारा गरीब लड़का है लेकिन कपड़ा उसका ढंग का नहीं है, लेकिन उसका जो बात करने का तरीका जबरदस्त, सिलेक्शन हो जाता है. एक बार एक लड़का गया इंटरव्यू देने के लिए, तो इंटरव्यूअर बोला कि टेल मी समथिंग अबाउट, इंट्रोडक्शन थोड़ा दिया, कर सेल मी दिस लैपटॉप, ऐसा था लैपटॉप, कर सेल मी लैपटॉप, कर सर कैन यू गिव मी 2 मिनट्स, कर यस, उठा के ले चला गया बाहर, चिल्लाता रह गया, अरे भैया कहाँ मेरा, फ़ोन किया जो CV दिया उसी नंबर पे था, कह रहा भैया मेरा लैपटॉप लेके भाग गया, मेरा इसमें बीवी का फोटो, मेरी फैमिली का फोटो, शादी का फोटो, मेरी पूरी अमानत उसमें लेके भाग गया तू. कर सर हाउ मच इज इट फॉर, आस्क मी द प्राइस, आई विल सेल यू. समझ में आ रहा है कुछ? कर आई वॉन्ट टू सेल यू, हाउ मच इज इट फॉर यू, टेल मी द प्राइस एंड आई विल सेल यू. उसको खुद बेचने लगा. He was trying to make him understand the marketing skill. He went from there and he started bargaining with him exactly. कि sales वो करने लगा उससे कि जाने के बाद. तो shocked हो गया, अरे भैया मुझसे ही करने लगा. Then he came back. He was just a kind of joke exactly. तो कहने का तात्पर्य क्या है? कभी कभी हमारा ना aptitude जबरदस्त होता है, and that is why the people start clapping and. आपकी हिंदी में मैं जाऊँ तो कह सकता हूँ प्राकृतिक योग्यता. एग्जैक्टली, आई मीन जो नेचुरल आपकी एबिलिटी है, एप्टीट्यूड, आपका बात करने का तरीका, जो आपके दिल में है, वो कभी कभी जबान पे आ जाता है. हम लोग कहते हैं ना, जो सच में आपको आता है वो एब्सोल्युटली आप बता सकते हो, फिर बाद में कॉन्फिडेंस वगैरह आता है ना. तो आपकी जो रियल एबिलिटी होती है वो जबान पे आती है. जो हम रटे होते हैं कहीं ना कहीं गड़बड़ हो जाते हैं. तो आपकी नेचुरल एबिलिटी वो चेक करता है, ना कि आपका चेहरा पहले देखता है. वो भी मैटर करते, भी मैं उसमें आता हूँ, बॉडी लैंग्वेज कैसे कैसे सारी चीज़ें. बट द थिंग इंटरव्यूअर चेक्स दैट इज एप्टीट्यूड. नाउ लेट मी कम अनदर वर्ड गाइस. एक वर्ड हमारे पास है, हाँ ओके वेट, देयर इज अ वर्ड गाइस, इंटरव्यूवी. व्हाट विल यू प्रोनाउंस गाइस? इंटर यूवी नहीं, पहले बोलो इंटरव्यू, इंटरव्यू, इंटरव्यू. अब लास्ट में लगा तो ई, इंटरव्यूवी. बोलो इंटरव्यूवी, बोलो इंटरव्यूवी, इंटरव्यूवी. ओके, सो मैं आपको ऑलरेडी बताया था, जहां पे डबल ई आ जाता है उसके लिए क्या बन जाता है? द पर्सन हु इज गिविंग इंटरव्यू, एग्जैक्टली राइट. और जो एक्चुअल ले रहा था उसको क्या बोलते हैं? तो आज आप लोग यहीं पे कोई इंटरव्यूअर बन रहा होगा, कोई इंटरव्यूवी बन रहा होगा, यहीं पे जबरदस्त पैनल बनेगा एंड एवरीबॉडी इज गोइंग टू गिव इंटरव्यू. तो इंटरव्यूवी समवन हु इज गिविंग इंटरव्यू. सो आई विल बी जस्ट गिविंग यू सम ऑफ द बॉडी लैंग्वेजेस, बिकॉज आई नो नाउडेज यू आर स्पीकिंग क्वाइट वेल इंग्लिश लैंग्वेज. आई नो यू कैन रिप्लाई वॉट एवर द क्वेश्चन विल बी आस्क्ड बाय इंटरव्यूअर, इंटरव्यूवी कैन रिप्लाई. आई एब्सोल्युटली अंडरस्टैंड, बट देयर आर सम बॉडी लैंग्वेजेस, हाउ टू कैरी योर CV, how to present your CV, the difference between resume and CV, and how to enter in the office, how to knock the door, everything this I'm going to tell you. So please be concentrated today, because one day everybody has to face an interview to be selected in any of the industries. Interviewee, first of all, he should be quite formal in dressing sense, right? For example, what do you mean by formal dress? Is it a formal dress? It is, but except this slipper, because I'm injured, that's why I'm having slipper here, because video is going on, maybe somebody can think why capsule is not actually formal, so that's why I've spoken it, that I am injured, that is why guys I'm having a slipper. So formal, ab zaruri nahi ki tie hi anivar ho, anivar to nahi hai, agar laga le to behtar hai, ladkiyon ke liye nahi, theek hai. Dusri cheez, aisa kapda pehne jo thoda comfortable ho, aisa na ekdam se पतला सा हो, बैठने में दिक्कत हो, 2 मिनट बाद उसके बाद सर ऐसे ऐसे करने लगा, दैट शुड बी क्वाइट कंफर्टेबल, ठीक है ना. अब दूसरी चीज आते हैं,
एक इंटरव्यूवी जब कभी भी ऑफिस में एंट्री ले, ध्यान सुनना प्लीज, कैन आई हैव अ पेज एग्जैक्टली अ कॉपी और कैन यू गिव मी अ कॉपी प्लीज, नथिंग टू राइट अबाउट बट लिसन. अगर एक इंटरव्यूवी, ध्यान सुनना प्लीज, अगर आप एक महिला हैं, राइट हैंड के साथ आप ऐसे सीवी लेंगे, बहुत ज़्यादा सटा के भी नहीं, ऐसे कि गुड मॉर्निंग सर, यू आर नॉट गोइंग टू डू लाइक दिस मैन, कि कैप सर बोले तो ऐसे करना, तो नहीं, आपको हल्की सी बेंड होगी एंड देन यू आर गोइंग टू डू लाइक दैट, ठीक है ना. अगर आप एक लड़के हैं तो आपकी खट से ये हो जाएगी, ठीक है. लड़की बिल्कुल नहीं कर सकती, एग्जैक्टली प्रोफेशनल, लेकिन लड़कों के लिए प्रोफेशनल तो ये भी आइए पहन लीजिए. हाँ, आप इमेजिन करो एक लड़का ऐसे लेके जाएगा, क्या कितना अच्छा लगेगा. इट्स गना बी क्वाइट यू नो फनी. एग्जैक्टली, मतलब लड़के पर शोभा भी नहीं देता कुछ चीज़ें, देखो कॉमन भी बड़ा समझ में आ जाती है. एक लड़की देखो ऐसे लेके जाती कितना अच्छा लगता है कि नहीं, लेकिन एक लड़का ऐसे लेके जाए, इट साउंड्स फनी, इट लुक्स फनी, राइट. बट यस, एक लड़का खैर से ऐसे करे. कुछ लोग तो देखता हूँ मोड़ते हैं पूरी सीवी, मे आई कमिंग सर, इसी से पता चल जाता है कि खत्म, टाटा बाय बाय. तो सिंपली इफ यू आर अ बॉय, यू आर गोइंग टू कैरी योर सीवी लाइक दिस वन. एक पेज की हो चाहे दो पेज की हो, अभी सीवी में हम बात करेंगे, किसी चीज में आप रख के फाइल बना के उसको लेकर जाएं, ठीक है ना. अब एक्टिविटी होगी, पूरा फॉलो करना है जो जो मैं बता रहा हूँ, ठीक है. अगर आप एक लड़के हैं, किसी भी कॉपी में कैसे रख लेना, लेकिन जाएंगे तो एक फाइल, ब्लैक कलर की फाइल आती है, ठीक है ना, उसमें रख के आप लड़के ऐसे लेके खट से, बहुत जल्दी फल्दी नहीं, आराम से जाएंगे. और एक लड़की हैं, आप आराम से ऐसे करके एंट्री लेंगे. आप दूसरी चीज़ थोड़ा गौर से सुनिएगा, अगर आप दरवाजे से एंट्री ले रहे हैं, कुछ लोग नॉक यहाँ पे करते हैं, नॉक करना होता है ना, और कुछ लोग यहाँ पे करते हैं, कुछ लोग यहाँ पे करते हैं. आपकी नोज, अगर मेरी यहाँ पे नोज है तो इसके बराबर यहाँ पे, अब ऐसे नापने मत लगना, रुको देखे तो नापना मत, नहीं तो कभी कभी ना उधर से दिखता है, है ना, तो पता जो वहां से देखेंगे क्या कर रही है. नोज बराबर हल्के से, अगर आपके फिंगर, हालांकि कुछ लोग एक से करते हैं, दो फिंगर से आपको नॉक करना एग्जैक्टली, कोई बाहर से सुनना है क्या कुछ, हाँ, अरे मुकेश मत मार देना, कहीं कमजोर रहेगा तो टूट जाएगा शीशा. टू फिंगर्स, ठीक है, नोज के बराबर आपको धीरे से नॉक करना है, ठीक है ना. अगर आप रिंग पहने हुए तो चंचन चंचन मत करना, ठीक है ना. आप दो फिंगर फिर ये वाली ले लेना, ठीक है ना, उसके बाद फिर खोलना. मारे इधर का गाइस खोल देता है, कभी कभी हम लोग ना ऐसे दरवाजा बंद करते हैं, यस नो, आपका 90 डिग्री कम से कम होना चाहिए, ठीक, ऐसे करके ये चीज़ को आप आराम से बंद करेंगे, ठीक है, फिर आगे बढ़ेंगे. ऐसे नहीं हम से एंट्री लिए, वे आई कमिंग सर, नो, यू आर नॉट गोइंग टू डू लाइक दैट. Simply you are going to open the door after knocking, then sir, am I allowed to come in please? क्या बोलेंगे, ये may I come in थोड़ा भूल जाओ, बड़ा रटा रटा लग रहा है, ठीक है, क्या मुझे अंदर आने की इजाज़त है. Simply am I allowed to come in या get in please, ठीक है, या फिर may I come in बोल से तो कोई दिक्कत नहीं, जो आप लोग का रटा हुआ है. But what I think I prefer to say, am I allowed to come in please, something would be off way. अभी लिख दे रहा हूँ, अभी लिख दे रहा हूँ, अभी मैं लिख दे रहा हूँ, ठीक है. आप अंदर आने के बाद, नॉक करने के बाद तुरंत सिंपली क्या बोलेंगे, एम आई अलाउड टू कम इन प्लीज. दरवाजा बंद करने के बाद फिर अंदर आएंगे, गुड मॉर्निंग सर, गुड मॉर्निंग बोलेंगे, फिर आप क्या करेंगे, आगे बढ़ेंगे, गुड मॉर्निंग वहीं से बोल देंगे, बहुत ज़्यादा दूर थोड़ा करीब में आ जाएगा. अब दूसरी चीज़ गाइस, अगर आपके सामने स्टूल है या फिर चेयर है, कभी कभी इंटरव्यूअर जानबूझ के ऐसे चेयर रख देता है, ऐसी चेयर तो नहीं होती, मैं खाली आपको प्रैक्टिकली बता रहा हूँ, आई एम जस्ट टेलिंग यू प्रैक्टिकली. अगर ऐसी चेयर, अब ऐसा नहीं कि हट तेरी ऐसे नहीं करना दोनों हाथ उससे फेंको क्या, नहीं, आप अगर हल्की चेयर आप अपने राइट हैंड से ऐसे करेंगे, ऐसे अगर है तो सिंपली आप राइट हैंड से ऐसे कर लेंगे, ठीक है ना. और ऐसे बैठना ताकि आप पूरा कंफर्टेबल हो जाए, ऐसे धाम से जाए कूद के, हट इट्स नॉट बी लाइक दैट. इतना कभी कभी कुछ एकदम आगे आके ऐसे बैठ जाते हैं, हाँ नहीं, आराम से पूरा बैठ जाए, और बैठने से पहले भी इजाज़त ले. एक लड़का आता था इसी बैच में, आती इनका देवांश नाम का, उसका इंटरव्यू हुआ ग्राउंड स्टाफ के लिए, उसको 20 मिनट खड़ा ही कर दिया, परमिशन ले लेकिन फिर भी बैठने नहीं दिए. वो सिर्फ देखना चाहते थे कि जितनी मेरी बात हो रही क्या खड़े होकर सेम पोर्सन में बात कर ले रहा है कि नहीं कर रहा है.
तो परमिशन लेना जरूरी है, ऐसे नहीं झम से जाके बैठ गए आप लोग। आप घर की रानी राजा हो सकते हैं लेकिन वहाँ के रानी राजा नहीं है, चाहे वो भले कितना बड़ा वो राजा हो, चाहे वो कितना भी गरीब होगा, वो इंटरव्यूअर है। यू हैव टू बी वेरी पोलाइट एंड हम्बल। एग्जैक्टली, आपको आगे एकदम नहीं बैठना, बहुत ज़्यादा सट के भी नहीं बैठना, आराम से कंफर्टेबली बैठेंगे। और दूसरी चीज़ गाइस, यू आर गोइंग टू टेक केयर ऑफ दैट सीवी, ऐसा नहीं टेबल पे फेंक दे पूरा एहसान जताएंगे, नो। आपकी सीवी ऐसे आप लिए थे बैठते समय, आप किसी भी ऐसे भी नहीं होगी, ऐसे एग्जैक्टली होगी और उसी के ऊपर हाथ होगा, ठीक है ना? आर यू गेटिंग द पॉइंट? अच्छा, दूसरी चीज़, आप अगर एक महिला हैं तो आपका पैर शोल्डर के अकॉर्डिंग नहीं बल्कि फोर फिंगर्स के अकॉर्डिंग होगा, ठीक है? अगर आप एक लड़के हैं तो शोल्डर के अकॉर्डिंग होगा, बहुत मोटे हैं तो आपका पैर यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है? अब देखो मेरा शोल्डर के अकॉर्डिंग मुझे लगता है ये चीज़ सही है, ठीक है ना? इतनी दूरी रहेगी। अगर आप एक लड़की हैं तो आपका शोल्डर के अकॉर्डिंग नहीं होगा, आपका सिर्फ फोर फिंगर्स का होगा, इतना चीज़ है, बस इतना होगा और सीधी कुछ ऊपर रहेगी। गेटिंग द पॉइंट? अब उसके बाद इंटरव्यूअर के सामने पहले तो एक फ्लडिंग स्माइल के साथ आराम से थैंक यू सर, वो आपसे देखो कन्फ्यूज करने के लिए कुछ नए नए सेंटेंसेस यूज करते हैं, वर्बली सुनिएगा फिर मैं लिख के भी बताऊंगा। पहले तो आपसे कह देते हैं रन थ्रू योर रिज्यूमे। अब रन थ्रू योर रिज्यूमे दौड़ने मत लगना, हार्ड थ्योरी, नो यू आर नॉट गोइंग टू रन इन द रूम। रन थ्रू रिज्यूमे इट मीन्स दैट ही इज आस्किंग योर सीवी एंड प्लीज गिव, फिर उसके बाद आप आगे बढ़ें, कुछ चीज़ें बताएं। अब रन थ्रू रिज्यूमे में सबसे बड़ी गलती क्या हो जाती है, हम लोग ना यस सर प्लीज सर टेक इट, ये एक हाथ से मतलब ना बहुत खराब लगता है, आप दोनों हाथ से और ऐसे ही करके, ऐसे नहीं देंगे आप, फिर ऐसे सीधे करेंगे, आराम से सामने रखेंगे, बहुत ज़्यादा दूर है, थोड़ा सा बेंड करेंगे, आप हाथ ऐसे बढ़ा के एक प्यारा सेंटेंस बोलेंगे, ओ हेयर यू आर सर, क्या बोलेंगे? या फिर आप कह सकते हैं हेयर यू गो, या फिर कह सकते हैं हेयर इट इज़, ठीक है? अभी हम लोग एक याद करते हैं क्योंकि अभी हमें एक्टिविटी करनी है, हेयर यू आर, क्या लेके चलते हैं? क्या बोलेंगे? हेयर यू आर देते, हाँ पहली चीज़, आजकल के इंटरव्यू में सीवी देना ही नहीं पड़ता, मैं बता रहा हूँ, मे भी कहीं देना पड़ जाए। अब क्या होता है, सीवी जमा है, आप बस खाली एंट्री ले जाएं, बैठे और बात करें, ठीक है ना? अभी मे भी मैं सीवी वाला बता रहा हूँ क्योंकि सब इंटरव्यू का जब नाम आता है तो दिमाग में पहले पिक्चर आता है सीवी या फिर रिज्यूमे, ठीक है? यही दो नाम आता है, तो मैं ये जो आपको बता रहा हूँ इट इज़ ऑल अबाउट सीवी। अगर ऐसा होता है तो कैसे आप प्रेजेंट करेंगे? तब तो हेयर यू आर वगैरह कुछ नहीं होगा ना, अभी उस वो वाला भी बताते, तब तो फिर डायरेक्टली हमें बात करनी है ना, लेकिन बॉडी लैंग्वेज पूरा वही होगा, एंट्री जो मैंने आपको बताया वही होगी, कैसे दरवाज़ा बंद करना वही है, नॉक तो वही होगा। अगर डिस्टर्ब हो गया, ओ सर आई एम सॉरी टू बोदर यू, आई एम सॉरी, एक बड़ा प्यारा सा वर्ड इंटरवीन, आई एम सॉरी टू इंटरवीन यू, अभी वर्ड सब लिख रहा हूँ, इंटरवीन यू, आई एम सॉरी टू इंटरवीन यू, आने के बाद जैसे बैठना वैसे बैठेंगे, बस खाली ये नहीं होगा, बॉडी लैंग्वेज तो वही होगी आपकी, टेबल पे ऐसे धम से हाथ रख के पूरा टेक लगा लेंगे, एकदम नहीं, टच तक नहीं करना उनका टेबल, ठीक है? उनका टेबल उनकी अमानत है भाई, आपको टच नहीं करना। दूसरी चीज, अगर दे रहे कुछ चीज़ें तो हेयर इट इज, और अगर आप एक लड़का हैं और आपके सामने एक मैम और हाथ मिला रही हैं तो ऐसा नहीं तुरंत मिला लेना, खट से तुरंत मिलाना, ठीक है? और यहीं पर भी कोई इंटरव्यूअर बन रहा होगा, अगर लड़की रहना तो लड़के से हाथ मिलाना, अगर मन नहीं मिलाने मन करेगा तो मिलाने लगेगा तो हाथ हटा लेना, बस खाली देखना है कि लड़का मिला रहा है कि नहीं मिला रहा है। ज़्यादातर लड़कियाँ अनकंफर्टेबल होती हैं, ठीक है? कोई लड़का है इंटरव्यूअर, ज़्यादातर अगर गांव के लड़की एक लड़का होते बहुत शर्मा जाते हैं, डर जाते हैं। एग्जैक्टली, मैं पहली बार गया था इंटरव्यू देने के लिए, टेली कॉलर का आई थिंक था एजिस, कोई सुना है क्या? हजरतगंज एजिस टेली कॉलर की, हम वहाँ पे खुद ही गए, सब हाथ मिला रहे, मैम हमसे भी हाथ मिलाए, हम हाथ मिलाने के बाद मैम मन में जैसे लड्डू फूट रहा था, आई रे लड़के से हाथ मिला लिए, कभी मिलाए नहीं थे तो मिला के, जैसे मैं कहा बड़ा ऑकवर्ड सा लग रहा था मुझे। तो कुछ कुछ सिचुएशन ऐसी आ जाती है आजकल के, लेकिन सब प्रोफेशनल हैं, आप सब लोग लखनऊ की बैठी हुई और बैठे हुए हैं तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली, बट मे भी कोई गाँव का है तो ऐसा नहीं सोचना, कोई लड़की हाथ मिले तुरंत धाम से प्रोफेशनली एकदम नॉर्मल हैंडशेक होना चाहिए, ऐसा नहीं कि एकदम दबाने लगे हाथों, नॉर्मल हैंडशेक आपका होगा, मुश्किल से एक से दो सेकंड में फॉर्म हैंड, जब फॉर्म मजबूती से जब फॉर्म हैंडशेक करेंगे छोड़ देंगे, ठीक है ना? हाँ, अगर बहुत ज़्यादा आई कॉन्टैक्ट से बात नहीं करो, कुछ लोग अभी इंटरव्यूअर मैंने बहुत देखा है कि आई कॉन्टैक्ट बड़ा अच्छा होना चाहिए, अब आई कॉन्टैक्ट चक्कर में एकदम पूरे घूरे जाते हैं,
बहुत गड़बड़ हो जाता है। आप बात करें फोरहेड पे देख के बात करें, उसको लगे कि यहाँ कॉन्फिडेंटली है ना, कॉन्फिडेंटली वो बात करें, फोरहेड पे देख के बात करें, आँख में देखें ही ना। कभी कभी क्या हो जाता है, ज़्यादा देखने से आदमी के चेहरे पर स्माइल आती है और स्माइल थोड़ा सा हनी ट्रैप में चली जाती है। मैंने एक बार आपको बताया था हनी ट्रैप, मतलब अगर लड़की सामने बैठा लड़का हंस रहा है तो वो लड़की समझ जाती है कि कुछ हनी ट्रैप का मामला है। बहुत रेयरली ये होता है, मुझे लगता है 100 में से 1-2 लोग ऐसे पकड़े जाते हैं। एक लड़की आती थी, ये नाम नहीं लूँगा, कुछ लोग जानते भी उसको, उसका रिजेक्शन कम से कम 3-4 बार हो चुका है। वो खुद मुझसे कहती है सर मुझे स्माइल आ जाती है, मुझे हंसी आ जाती है, स्माइल आ जाती है, आई डोंट नो वाई। तो मे बी, मैं नहीं करूँ हनी ट्रैप की वजह से रिजेक्शन उसका हो रहा है, मे बी ऐसा भी हो सकता है कि ही इज थिंकिंग समथिंग एल्स अबाउट हर। तो आपको ज़्यादा स्माइल नहीं करना है। अब थोड़ा वर्बली फिर से सुनिएगा, फिर मैं चलता हूँ आपके कुछ थ्योरी पे। आपने जैसे इंट्रोडक्शन स्टार्ट कर कह दिया कि रन थ्रू रिज्यूमे, या फिर यही नॉर्मल से कहता है टेल मी समथिंग अबाउट योर सेल्फ, आपने सिंपली स्माइल देकर एक वेल सर या फिर मैम, तो वेल मैम, फिर आपको इंट्रोडक्शन, माई सेल्फ से नहीं, दिस इज से नहीं, आई एम से नहीं, माई नेम इज, ठीक है ना, दिस इज अ फॉर्मल इंट्रोडक्शन। देर आर टू टाइप्स ऑफ इंट्रोडक्शन लेडीज एंड जेंटलमैन, दैट इज फॉर्मल इंट्रोडक्शन एंड दैट इज इनफॉर्मल इंट्रोडक्शन। इनफॉर्मल इंट्रोडक्शन इट इंक्लूड्स एवरीबॉडीज नेम और पूरा फैमिली बैकग्राउंड, हॉबीज, क्या अच्छा लगता है, बहन कितनी, सब। पर फॉर्मल इंट्रोडक्शन में ऑल अबाउट यू, आपकी क्या स्ट्रेंथ है, आप क्या करना अच्छा लगता है, आप क्या एक्सपीरियंस है, एवरीथिंग एवरीथिंग। सो दैट इज ऑल अबाउट फॉर्मल इंट्रोडक्शन। नाउ गाइस लेट मी टेल यू, पहले मैं आपसे पूछता हूँ गाइस, व्हाट डू यू नो अबाउट सीवी एंड रिज्यूमे। कितने लोग को सीवी और रिज्यूमे पता है? कुछ लोग इसको रिज्यूम बोल देते हैं, बट एक्चुअली दिस इज रिज्यूमे। जैसे गाइस एक चीज ध्यान दीजिएगा, और एक्सक्यूज मी, आपने एक वर्ड लिखा होगा LIVE, इसको क्या बोलते हैं, लाइव, और LIVE देखना यहाँ पे, ये लिव है और ये क्या है, लाइव है। स्पेलिंग तो सेम है लेकिन प्रोनाउंसिएशन डिफरेंस हो जा रहा है, क्योंकि ये नाउन है तभी आपका ये क्या हो जा रहा है, लाइव हो जा रहा है, नहीं दिस इज लाइव, कहते लाइव चल रहा है ना, और ये वर्ब है, दिस इज वाई इट इज लीव। तो वैसे आपका ये जब नाउन में जाता है रिज्यूमे हो जाता है, और आपका जब वर्ब में जाता है तो रिज्यूम हो जाता है। तो चलिए कौन बताएगा सीवी और रिज्यूमे में क्या डिफरेंस है? यस प्लीज। कैन यू टेल मी द फुल फॉर्म ऑफ सीवी? हाँ, समरी टोल्ड करिकुलम विटा। सो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ विटा हियर? यू जस्ट टोल्ड अबाउट विटा, इटालियन, What is that? Vita exactly. Maybe. देखो कभी मैंने एक बार ऐसे भी इंटरव्यू देखा वीडियो में, आया एक लड़का बैठा, सीवी दिया, करे व्हाट इज सीवी, करे सर करिकुलम विटे, करे व्हाट इज विटे, व्हाट इज करिकुलम विटे, आई डोंट अंडरस्टैंड दैट, कुड यू प्लीज एलाबोरेट अबाउट इट। एडिट, नो इट्स नॉट लाइक दैट। करिकुलम तो सबको पता है ना, करिकुलम क्या होता है, कहते ना एक एक्स्ट्रा करिकुलम हो रहा है, करिकुलम मतलब क्या होता है भैया? अरे कैसे सो रहे हैं आप लोग, कम ऑन सौम्या, करिकुलम क्या होता है? ऑल एक्टिविटीज। सान, सत्यजीत, करण, जैसे लग रहा है कि आरती तो आनी पड़ेगी आप लोग के, एक्स्ट्रा एक्टिविटीज, सी डूइंग्स, करिकुलम्स। आपकी करिकुलम भले स्कूल में कुछ भी हो, आपकी क्या करिकुलम है, आपकी क्या डूइंग्स है, इट्स ऑल अबाउट करिकुलम। जल्दी देखिएगा गाइस, एक वर्ड हमारे पास है वीटा, एक एप्लीकेशन भी आता है वीडियो बनाने वाला, वीटा। वीटा मतलब गाइस होता है बायो, और जैसे हमारा अभी मैं कहूं कि बॉय का प्लूरल क्या होता है, क्या बताओगे? तो वीटा का प्लूरल क्या होता है? वीटा होता है, समझ में आया? बॉय का प्लूरल बॉयज होता है, तो वीटा एक सिंगुलर है, और वीटा का जो प्लूरल है उसको क्या बोलते हैं? वीटा है। जैसे चाइल्ड मतलब क्या होता है? एक बच्चा, है ना, सिंगुलर है, उसका बहुवचन क्या है? चिल्ड्रेन। चाइल्ड्स नहीं है, चिल्ड्रेन है। जैसे एक आदमी है तो क्या बोलते हैं? अ मैन, मैन। कई है तो मेन हो जाता है, MEN ना। वैसे आपका वीटा है सिंगुलर है, और वीटा एक्चुअली प्लूरल है, तो करिकुलम वीटा, इसका मतलब कि डूइंग, जो आपकी बायो में लाइफ में क्या क्या चीजें हैं शुरू से लेके अब तक आपने क्या क्या किया, इसका मतलब पूरे एक्सपीरियंस के साथ जो आपने किया हुआ है, दैट इज ऑल अबाउट सीवी। आपके पास कहीं काम किए होंगे तो वो आपकी सीवी हो जाती है, जो आपकी एक्सपीरियंस वाली होती है वो, उसको क्या बोलते हैं? सीवी। रिज्यूमे को समझने की एक चीज समझते हैं हम लोग।
मे बी आप लोग डिफरेंस एक दो लोग तो बहुत अच्छा जानते हैं, कुछ लोग के चेहरे से लगा मैं भी ना समझ पाए, स्पेशली उमेर। आपकी लाइफ चल रही है चल रही है चल रही है चल रही है चल रही वीडियो की तरह, जैसे वीडियो देखते हैं ना हम लोग, चलती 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 क्या पॉज कर देते हैं, लिख के भी आ जाता है पॉज, फिर जब हम प्रेस करते चलाने के लिए तो क्या लिख जाता है, रिज्यूम। रिज्यूम मतलब क्या, पुनः फिर चलने लगना, ठीक है। तो आपकी लाइफ भी ऐसे चल रही है चल रही है चल रही, कोई दिक्कत नहीं, एक वक्त आता है थोड़ा सा पॉज करते हैं और इंटरव्यू करते हैं, तो फिर कंटिन्यू जब रिज्यूम आपकी लाइफ होती है जॉब के लाइन में, तो आप अपनी जॉब वाली लाइन जब रिज्यूम करते हो तो इसका मतलब कि पहली बार लाइफ में कुछ चीजें रिज्यूम करना, तो वो जब रिज्यूम होगी उसमें मदद क्या करेगी आपकी, रिज्यूम में वो फ्रेशर होगा, कोई कभी कुछ नहीं किया हुआ, अभी खूब घूम रहा है खूब टहल रहा है, एक वक्त आएगा थोड़ा पॉज करेगा सोचेगा, फिर अपनी जीवन को रिज्यूम करेगा रिज्यूमे के साथ, कुछ काम करने के साथ। तो ध्यान से समझो फ्रेशर के लिए रिज्यूमे। अब कुछ ये भी नहीं समझ रहे हो कि भैया ये होता क्या है, धंधा समझ रहे हो ये सब, अभी आप कितने में, कौन सी क्लास में हो, हाई स्कूल नाइन्थ एट्थ में, तो अभी ये सब तो अभी दिमाग में चल नहीं रहा। बाय द वे इतना एक छोटा सा पेज होता है A4 साइज का, आई थिंक वाइट कलर का पेज होता है, कभी कभी कलरफुल में हो जाता है, उसी पे पूरा लिखा जाता है हम कहाँ पैदा हुए थे, हमारे डेट ऑफ बर्थ क्या है, हम कहाँ कहाँ से पढ़ाई किए हैं, हमारा परसेंटेज क्या था, हमारे पापा का नाम क्या था, हमारी भी और बीवी के कह रहा था हमारी हमारी अम्मी का नाम क्या है, ठीक है, हम कहाँ कहाँ काम किए हैं। तो जब एक्सपीरियंस अनुभव शेयर करते हो तो क्या हो जाता है, सीवी। लेकिन कभी हम डेट ऑफ बर्थ वगैरह सब मेंशन किए अपनी स्ट्रेंथ वगैरह, लेकिन कभी कहीं काम वम नहीं किए तो उसमें क्या लगता है, रिज्यूमे। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अरे भैया जब जाते हो आप ट्रेन पे चढ़ते हो मेट्रो की, टोकन लगता है, तो वैसे जॉब करने के लिए आपको ये टोकन समझो, पहले ये देख लेते हैं अगर सही है, और सही के बाद फिर एटीट्यूड चेक कर लेते हैं, उसके बाद कहते हैं भैया आओ कर लो काम, नहीं तो कहते भाई अभी तो मेहनत कर, अभी एप्टीट्यूड तुम्हारा सही नहीं है, जाओ फिर से मेहनत कर, एप्टीट्यूड सही हो जाएगा तो फिर आ जाओ। समझ में आया, चलिए खैर अब थोड़ा गौर से समझिएगा प्लीज। आप दे लिए, मान लीजिए देते समय मैंने आपको एक सेंटेंस अभी बताते, याद है क्या बताया, हेयर इट इज, और क्या कह सकते हैं, हेयर यू आर, और क्या कह सकते हैं, हेयर यू गो। ओके आप मान लीजिए दे दिए, अब जैसे आपसे कहा गया टेल मी समथिंग अबाउट योर सेल्फ, तो क्या कहोगे आप, वेल मैम या फिर वेल सर, आई एम मत बोलना, देखो आई एम दिस इज माई सेल्फ को तो एकदम गोली मार दो, एकदम से यूज ही नहीं करना, यू आर गोइंग टू से माई नेम इज। वैसे मैं इन आपको फॉर्मल इंट्रोडक्शन पूरा डीपली बताऊंगा, वक्त बड़ा कम है, खाली वर्बली सुन लेना आप लोग। हम लोग करते क्या है ना, माई नेम इज ये, माई फादर इज नेम इज ये, आई एम फ्रॉम यहाँ, ऐसे से करते हैं ना। आपको क्या करना है, माई नेम इज जो नाम है, सन ऑफ पापा का नाम या फिर डॉटर ऑफ पापा का नाम, इसमें खत्म हो गया आपका। दूसरा आई एम फ्रॉम, अगर आप अमेरिका में दे रहे हो तो आप इंडिया बताओगे, इंडिया में दे रहे हो तो स्टेट का बताओगे, कहीं पे आउट ऑफ स्टेट दे रहे हो, अब स्टेट के ही हो स्टेट में ही दे रहे हो तो आप अपने जनपद का बताओगे, जनपद के ही हो जनपद में ही दे रहे हो तो आप अपनी तहसील के बारे में बताओगे जहां से आप बिलोंग कर रहे हो, अब वही तहसील के एरिया में वहीं पे दे रहे हो तो अपनी कॉलोनी बताओगे, कॉलोनी को कॉलोनी में दे रहे हो तो भैया अपना घर बता दोगे, और घर में ही इंटरव्यू हो रहा है तो रूम बता देना। अभी एक मेरा भाई एक होटल में काम करता है, तो एक बार मुझसे कह रहा था कि क्या, एक बार क्या हुआ कि इंडिया से एक आदमी पहुंचे तो उनसे पूछा, इंग्लिश में बात कर रहा था कि एक्सक्यूज मी वेयर आर यू फ्रॉम, ही टोल्ड एक्चुअली अबाउट हिज विलेज, अपने गांव के बारे में बता रहा है, तो एवरीबॉडी वाज शॉक्ड कि वेयर इज दिस कंट्री, ये कौन सा देश है, तो एवरीबॉडी अ काइंड ऑफ शॉक्ड। अच्छा उस आदमी को लगा कि भैया ये लोग अरबी है समझ नहीं रहे, मैं अपने गाँव का नाम बताऊँ, तो एवरीबॉडी वाज क्वाइट शॉक्ड, एक्सक्यूज मी वेयर इज देयर, बिकॉज ही वाज टेलिंग अबाउट हिज विलेज नेम, सो प्लीज काइंडली डोंट टेल। अभी हो सकता है यहाँ पे कोई बता देगा, सर आई एम फ्रॉम कुचीपुर, अब कुचीपुर कहाँ है पता नहीं, अरे बहुत ऐसे ऐसे गाँव आते हैं, हाँ पता नहीं क्या सल्लूपुर तो कुचीपुर, हाँ बसरहा पता नहीं क्या क्या है ऐसे ऐसे गाँव डिस्ट्रिक्ट। अभी लखनऊ में आप अपने जनपद के बारे में बता देंगे, अगर जनपद में घुस के पूछ ले, अच्छा हे बहनी वेयर आर यू फ्रॉम, फ्रॉम सीतापुर, इन सीतापुर, तो आप बता ना कि सर जी आई एम फ्रॉम सीतापुर बट माई होम इज इन, जहाँ पे आपका हो यस टाउन जहाँ जहाँ से आप हैं वो बता दीजिएगा, ठीक है ना। चलिए खैर हाँ वर्बली सुनिएगा मैंने क्या कहा, माई नेम इज
फिर सन आप पापा का नाम, बेटी है तो डॉटर आप बता देंगे। अब यहीं पे एक बड़ा ज़बरदस्त कोटेशन लेना है, सर इफ आई टॉक अबाउट माई लास्ट क्वालिफिकेशन आई हैव डन जो आपको कर ली है, या फिर इफ आई टॉक अबाउट माई क्वालिफिकेशन आई एम परसुइंग जो आपका चल रहा है, ठीक है। अब ये क्वालिफिकेशन बताने के बाद तुरंत आपको जंप करना अपने स्ट्रेंथ के ऊपर, ठीक है ना। स्ट्रेंथ सर, टू बी ऑनेस्ट टॉकिंग अबाउट माई स्ट्रेंथ, आपके जो जो सबकी अपनी अपनी स्ट्रेंथ होती है, ठीक है ना। एक बार हम लोग फोकस कर लेंगे पूरा सेल्फ इंट्रोडक्शन पे, उस पर पूरा मैं बता दूंगा, खाली अभी बॉडी लैंग्वेज समझिए और आपको क्या क्या उस पर बिहेव करना है। चलिए, अब आपसे इंट्रोडक्शन पूछा गया, पहले आपसे क्वेश्चन किया जा सकता है, व्हाई शुड आई हायर यू, व्हाट विल बी योर आंसर। ओके, excuse me, you want to spend time with him, right? Because you ask me questions and you... You should judge my aptitude, right? No, I don't judge your aptitude. I only ask only for 10 to 15 minutes to spend with me, to ask questions and everything. Then you already know the answer. Why should you hire me? Oh my God. What an attitude you have, exactly. This is a kind of positive attitude, no problem, exactly. Anybody else can tell me, why should I hire you? Sir, I have started to my career in a reputable company. Like this, I will try my best level and at some of your companies. I am faster learner and I always following seniors advice. Ah, okay, pretty cool, pretty cool. You are showing your politeness, exactly. That's great. Satyajit, why should I hire you? No, Mother, you should not hire me, right? I'm okay alone and I'm going to work for myself and spend my life in my home. Yes, Komal, why should I hire you? Okay. Hello, Sanaya, why should I hire you? Amrita, why should I hire you? So according to me, I feel that whatever your eligibility criteria, I feel my strength will be same match with same eligibility criteria. So that's why I think you should hire me. Vikas, why should I hire you? I have done pretty good in the last job and it was a very good experience. But now I'm looking for a different kind of job and I'm confident that I will also do better and be a progress and grow the company and support different that I should have. Okay, guys, listen to me carefully. Whenever you are asked this question, excuse me, why should I hire you? Why only you? There are many people there sitting here for giving interview. Why you exactly? Try to tell the creativity or ability that you have that maybe nobody has. No, what may be that? The people say, I'm hardworking, I'm very honest. It's kind of buttering. Try to tell the eligibility, the ability that actually nobody has. And it is very tough and difficult to find it out. Like you can see, sir, the eligibility, the requirement that you have asked about, I have. Exactly, I have. And looking my profile so far, I have done this, this and this and this. So I have seen myself doing best. Like for example, if I have to go for cabin crew especially, I'm not going for that. If I have to go for cabin crew especially, so if I am asked this question, excuse me, sir, why should I hire you? I will simply say that, excuse me, sir. The eligibility, the ability, it is required to be the bar of this industry, I have exactly. And to be honest, talking about my, you know, the capability, I have been training people for the last 5 years. And training people for communication skills, I have that much communication skill that I can communicate anybody in this world. So I think that I am perfect communicator, so I think you should go for that.
तो मैं पढ़ा रहा हूँ अपनी प्रोफाइल को यहाँ पे दिखा रहा हूँ कि भैया मैं पढ़ा रहा हूँ, 5 साल से मुझे एक्सपीरियंस है पढ़ाने का, मैं कम्युनिकेशन का ही ट्रेनर हूँ, तो कहीं ना कहीं आपकी इसमें मैचअप करूँगा। तो मुझे वो चीज़ बतानी है जो सब लोग लाइन से बैठे हुए हैं जो उनके पास ना हो। इससे आदमी प्रभावित, ये ऑनेस्ट हार्डवर्किंग बटरिंग टाइप का आपका ना लगे एग्जैक्टली, ठीक है ना। चलिए फिर से एक बार रिवाइज करिएगा आप लोग पूरे बॉडी लैंग्वेज का, उसके बाद फिर कुछ वर्बली करते हैं, फिर आपकी टीम बनाते हैं, तुरंत अभी करते हैं। एंट्री कैसे लेंगे, पहले नॉक, नॉक कहाँ होगा, एब्सोल्युटली। उसके बाद फिर क्या करेंगे आप, मे आई नहीं बोलेंगे, एम आई गाइस, एम आई अलाउ टू कम इन या फिर गाइस गेट इन, ठीक है, कम इन या फिर गेट इन एग्जैक्टली, ठीक है। एम आई अलाउड टू गेट इन प्लीज, इसके हिंदी सिंपल से क्या मुझे अंदर आने की इजाजत है, या फिर सिंपली आप वही बोला कह सकते मे आई कमिंग सर। उसके बाद दरवाजा कैसे बंद करेंगे, 90 डिग्री का राइट, अंदर आ गए। फिर कैसे आप चेयर पे बैठेंगे, हाउ विल यू टेक द परमिशन एवरीबॉडी, कम ऑन, एब्सोल्युटली। इफ द चेयर इज जस्ट लाइक दिस देन व्हाट विल यू डू, Absolutely. Oh, one more thing. For example, if your CV is in the right hand, absolutely that will be in your right hand. तो आप क्या करोगे? Left से ऐसे करोगे? No. So what will you do? Absolutely. You will take in this hand and you will do like this one. ठीक है? कोशिश वही करना जो आप face to face comfortable बात कर सके। अब ऐसा नहीं chair यहाँ पे तो ना interviewer वहाँ पे हो। Yes sir बोले। Not like that. और अगर आप एक लड़के हैं तो यहाँ पे हाथ है तो ऐसा नहीं कि इसी को पकड़ा के इसे करेंगे, नो नॉट एट ऑल। आप सिंपल से एकदम विनम्रता से इसको ऐसा पकड़ो जैसे लग रहा है कि आपकी पूरी अमानत है, भले बाद में फाड़ के फेंक देना राइट हैंड से। ग्रैबिंग मतलब खींचना, हाँ अरे एब्सोल्युटली, मैंने सिंपली कहा ना ये चीज को आप पहले बात तो व्हील वाली ज्यादातर होती है तो आप उसमें कैसे कर सकते हो ना। अब ऐसा नहीं कि स्टूल है तो सर कैप सर बोले तैसे, ये भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। अगर हल्की है तो भाई वहीं से ना उठा लेना, ये तो उठ नहीं रही है, उठा के हल्का ऐसे कर लेना, आवाज ना आने पाए। अगर ड्रैगिंग भी बहुत हल्की सी हो रही होने तो आवाज ना आने पाए, बस हल्की, मतलब वही करना, चोरी ऐसी करो लोगों को पता ना चल पाए। ड्रैगिंग बहुत हल्की, मान लीजिए देखो यहीं से यहीं करना है हल्का सा, कोई दिक्कत नहीं है, बस आवाज ना आने पाए, वजनदार रहती पता चलता आवाज आ जाने, बहुत हल्की से उठा ही ले और क्या दिक्कत है, ऐसे है हल्का सा ऐसे कर लो, ठीक है ना। पानी अगर दे रहे हो तो बिल्कुल पी लो, चॉकलेट दे रहे हो बिल्कुल खा लो अगर मन है ऐसा, हाँ मत नहीं खाएं, नहीं कभी कभी चेक करते हैं ना कि लो भाई पानी पी लो, अभी कभी कुछ लोग बहुत ज़्यादा ना हाइपर बहुत ज़्यादा अनकॉन्फिडेंट होते हैं, पानी पी लीजिए सर, वो उनको लगता है पानी चाहिए इसको तो पानी देने लगते हैं, बिल्कुल पी लेना, ऐसा नहीं कि ओट पूरा सूख गया या सर ये ऐसे कभी होती है, ये सब हालत खराब हो जाती है इंटरव्यूज वगैरह में, छोटे मोटे इंटरव्यूज में देखने को मिल जाता है, तो उस समय लगता है कि पानी पी लेना चाहिए, बिल्कुल ऑफर कर रहा है तो अच्छे से पी लो, मांग लो ना, अच्छा इंटरव्यूअर बिल्कुल मांग सकते हैं, सर आई एम सॉरी सर आई एम फीलिंग सफोकेटेड हियर, कैन आई हैव अ ग्लास ऑफ वाटर प्लीज, बिल्कुल मांग सकते हैं, इट इज योर फंडामेंटल राइट्स। दूसरी चीज, कुछ खाते पीते समय आपसे जरूर कुछ पूछेगा, By the way, tell me something about your family members. तो पीते समय यस सर ऐसा नहीं पानी जा रहा है फिर पूरा गया भी नहीं तो ये भी गड़बड़ करता है। मैंने कई बार ऐसा भी देखा है कि at the time of eating, they give you sometimes to eat and drink because they want to check you, do you speak while you speaking or not? और कभी कभी चबाते चबाते, उस ऑफिस में एक बार इंटरव्यू ले रहा था एक लड़की, सुधांशु को आप कोई जानता होगा जरूर इस बैच में, सुधांशु ना शायद उसका इंटरव्यू था, तो मैंने चॉकलेट रखी थी मैंने उसको दे दिया, और चॉकलेट ऐसी थी कि छोटी सी थी मुंह में भर जाती जाने के बाद चपकने लगती है वो खत्म ही नहीं हो रही है, खा रहा है कुछ दबा दबा के। मैं कहा बाय द वे टेल मी दैट हैव यू एवर वॉक्ड एनीवेयर, यस सर तो ये चीजें गड़बड़ करती है, पहले उसको घोट लो आप बोलो ओके वेट सर, घोट लो उसको अंदर चली गई फिर आप बोलना स्टार्ट करो, ये इसको अच्छा मैनर मानते हैं। पहली चीज तो ऐसी चीज तो देंगे नहीं जो बहुत एक घंटा तक पड़े रहो उसमें, ठीक है, पानी भी पी रहे हैं, हाँ मतलब से बॉटल से पीने से ज्यादा प्यास लगी है, हाँ
पहली बात तो ज़्यादा मत पीना, ज़्यादा पीना ही नहीं है, अरे उतना पी लो बस ठीक है, बाहर जा हाँ तो और क्या, पता चला बेचारा एक बाटल उसी के लिए रखा हुआ है, हम ही पी गए पूरा, तो ये भी तो गड़बड़ है ना सर। हल्का स्प्रे ताकि ओठ वगैरह जो आपका सूख गया है वो फिर पुनः अपने स्थान पे आ जाए। हाँ नहीं नहीं नहीं, ये तो सर देखो कॉमन सेंस है, इसमें तो आप लोग खुद ही, पहली बात तो देखो अगर अच्छी जगह इंटरव्यूज होता है तो बिल्कुल बॉटल उनका ऐसा होता ही है, और अब तो छोटा छोटा बॉटल चलता है सबके लिए, ऐसा रखा है देखिए एक दौड़ में सब स्पेशल है, हम लगे चार दिन से यूज़ कर रही है देखो चार दिन और पुराना है हमें लग रहा है, वाह हम क्या डेली नया नया आता है, नहीं कोई बात नहीं बैचलर लाइफ में चलता है। तो उस समय देखो प्यास अगर लगती बिल्कुल मांग लीजिए, नहीं लगती तो कोई दिक्कत ही नहीं है। हाँ सामने अगर उन्हीं का बॉटल धूप पर करके पी लीजिए, उधर से कैन नहीं मैं या कुड का, मैं आई थिंक कैन यूज़ कर दिया था भाई, नाउ कैन आई गेट अ बॉटल ऑफ वाटर, नाउ एक्सक्यूज मी सर इफ यू डोंट माइंड कुड आई गेट अ बॉटल ऑफ वाटर प्लीज, ये आई थिंक इट विल बी ओके टू से। ओके गाइस चलिए, एक लड़की का बैठने का सिटिंग मैनर क्या होगा, लड़कियाँ जितनी हैं, लेकिन आप तो एकदम सटा के बैठी हुई हैं, कैसे होगा, वेरी गुड ओके लड़के, एवरीबॉडी कम ऑन, धनराज को तो पता ही नहीं चला शोल्डर कहाँ है इनका, ये इतने ये मोटी हैं, नहीं ठीक है वेरी गुड यार जबरदस्त ओके। अगर एंट्री लिए बेचारा कहीं बात कर रहा था डिस्टर्ब हो गया तो क्या कहेंगे, आई एम सॉरी टू इंटरवीन यू, यस आई एम सॉरी टू इंटरवीन यू सर, आई एम सॉरी टू इंटरवीन यू सर। और अगर आपको आंसर नहीं पता है, ओ आई एम सॉरी सर आई डोंट नो अबाउट इट, कुड यू प्लीज गो अगेन, कुड यू गो, एक बड़ा अच्छा मैं सेंटेंस बोल दिया यहाँ पे, कुड यू प्लीज गो अगेन, गो अगेन का मतलब दोबारा बोले उस चीज को, ऐसा नहीं कुड यू रिप्लाई अगेन, कुड यू रिपीट अगेन वगैरह, नहीं इसे बहुत गलत है, रिपीट भी और अगेन भी देख रहे हो दोहराना, कुड यू अगेन प्लीज, एक और बड़ा प्यारा सेंटेंस है गाइस, व्हाट वाज दैट नहीं। और आपका जो ये जो आपका प्यारा सा चेहरा है अपना थोड़ा सा ऐसे कर लेंगे, एक्सक्यूज मी व्हाट वाज दैट सर, आप जो समझ नहीं पाए ये बड़ा प्रोफिशिएंसी दिखाता है आपकी, जैसे फॉर एग्जांपल कुछ बोल दिया आपसे, सॉरी सर व्हाट वाज दैट, कुड यू गो अगेन प्लीज, थोड़ा सा बेंड करेंगे, ऐसे नहीं कि आई एम सॉरी सर व्हाट वाज दैट कुड यू गो अगेन, नो आप इधर लेके जाइए, सॉरी बोल के ऐसे बेंड कर लीजिए, अंडरस्टूड एवरीवन,